मेरे नबी का फरमान है कि ला इलाहा इल्लल्लाह में इतना वजन है कि सातों जमीन आसमान को हवा में उठा देगा। ये हमारे दिल को नहीं हिला रहा कि हमें इस कलमे की हकीकत ना सीखी है ना पता है। जो कलमा हराम से ना रोक सके वो कलमा कच्चा फल है, उसके खाने का कोई मजा नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह उसे कहते हैं कि कदम रुक जाएं हराम के ऊपर, जान जाती है तो चली जाए पर मेरे रब की नाफरमानी